हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे। और चारों तरफ आजकल मौसम इतना ज़्यादा ख़राब है कि वायरल बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। तो सब घर में सर्दी ज़ुकाम बुखार फैला हुआ है। तो कितनी दवा खाएं हम लोग। तो दवा से परेशान होकर लोग एकदम से त्रस्त हो चुके हैं। तो मैंने सोचा कि मैं जो काढ़ा बनाती हूँ उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँ। तो चलिए आइए मैं बताती हूँ किस तरह से मैं काढ़ा बनाती हूँ। बहुत ही इजी है और घर के इंग्रेडिएंट से बहुत ही आसानी से बनता है। इससे सर्दी ज़ुकाम और बदन दर्द हल्की हरारत बहुत आराम से ख़त्म हो सकती है। तो उसके लिए मैंने अपने आंगन में से तोड़ा तुलसी के पत्ते। कुछ तुलसी के पत्ते तो सबके घर ही होते हैं और अगर आपके घर नहीं है तो ज़रूर से लगा लीजिए। आजकल लग जाता है, छोटे छोटे पौधे सबके, जिसके घर पेड़ है उसके घर से लेकर अपने घर ज़रूर से लगा लीजिए। अगर आपके घर ज़मीन नहीं है, ज़्यादा जगह नहीं है तो गमलों में लगाकर छत पर रख लीजिए, बालकनी में रख लीजिए। तो इस तरह से मैंने 10 से 12 तुलसी के पत्ते तोड़े हैं। और मेरे घर जरकुश यानी कि लेमन ग्रास है जो कि मैंने गमले में लगाई है। पहले मेरे घर बहुत बड़ा सा इसका पेड़ था लेकिन वो सूख गया। मैं बहुत लोगों को बांटती भी थी इसमें से, लेकिन मैं अब नया ये पौधा लेकर आई हूँ जो कि मैंने गमले में लगा कर रखा हुआ है। उसमें से 3-4 पत्ते तोड़े हैं मैंने और लेकर पहुँच गई अपने किचन में। अब किचन के कुछ सामान इसमें ऐड करेंगे हम लोग और बहुत ही अच्छा सा काढ़ा ऐसा बनाएंगे जिससे सर्दी ज़ुकाम बुखार और बदन दर्द से एकदम राहत मिलने वाली है। तो चलिए आइए देखते हैं उसके लिए मैंने क्या लिया है। मैंने छोटी इलायची ली है 4-5 और 10 से 12 काली मिर्च है। अगर आप छोटे बच्चों को पिलाने के लिए बना रहे हैं तो इसको काली मिर्च को कूटिएगा नहीं वरना बहुत मिर्चा लगेगा, इसी तरह डाल दीजिएगा। और 2 मैंने दालचीनी की डंठल ली हैं और 2 बड़ी इलायची ली है। 4-5 छोटी इलायची, 2 बड़ी इलायची। इलायची बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। और मैंने 8 से 10 लौंग लिया है। लौंग से हलक की खराश खांसी सब में बहुत राहत मिलती है। बहुत ज़्यादा ये आपको ऐसे भी खांसी आ रही है तो मुंह में लौंग रख लीजिए तो आपकी खांसी में बहुत रिलीफ होता है। और ये है अजवाइन, जिससे कि बदन दर्द में इतनी ज़्यादा राहत मिलती है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो काढ़े में इसको ज़रूर से शामिल किया कीजिए। अगर आप घर में कोई काढ़ा बना रहे हैं सर्दी ज़ुकाम का तो उसमें अजवाइन ज़रूर से शामिल करिए। इसकी तासीर बहुत गर्म होती है और बदन दर्द में बहुत तेज़ आराम मिलता है। और बदन में अगर गैस है या पेट में गैस है उसमें भी अजवाइन बहुत फ़ायदा करती है। तो मैंने यहाँ पे 2 गिलास भर कर पानी चढ़ाया हुआ है। अब इसमें सारे ये इंग्रेडिएंट डाल दूँगी मैं। तुलसी के पत्ते, जरकुश, और बहुत लोग जरकुश को नहीं जानते हैं तो लेमन ग्रास को जरकुश कहते हैं। दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च, लौंग और अजवाइन, जितनी चीज़ें मैंने ली हैं 2 गिलास के हिसाब से मैं बना रही हूँ। ये 2 गिलास अभी इसको सुखाकर आधा कर देना है हमें। और सबसे ज़रूरी चीज़ अदरक। जी हाँ, अदरक बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है खांसी और ज़ुकाम में। इसकी भी तासीर गर्म होती है लेकिन ये पकने के बाद और ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाती है। और मैंने इसमें नमक डाला है आधा चम्मच, क्योंकि जितना पानी है इसे हमें सुखा देना है। इसका 1/3 हमें पार्ट रखना है, इसका 1/4 पार्ट हमें सुखा देना है। और ये देखिए तेज़ आंच पर मैंने बॉयल किया हुआ है। तेज़ आंच पर बॉयल होने के बाद अब फ्लेम को मैं स्लो कर दूंगी और 6 से 7 मिनट स्लो फ्लेम पर हम लोग पकाएंगे ताकि जितनी भी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं उसका बहुत ही अच्छे से सारा अरक जो है, जितनी भी फ़ायदेमंद चीज़ है उसके अंदर, उसका पानी में एब्जॉर्प्शन हो जाए ताकि पानी बहुत ज़्यादा अच्छा सा काढ़ा बनकर रेडी हो जाए और बहुत ज़्यादा फ़ायदा करे। तो अगर आपके घर में भी सबको खांसी ज़ुकाम बुखार आजकल चल रहा है वायरल, तो इस तरह से काढ़ा बनाकर रख लीजिए और सुबह शाम आधा आधा कप सिर्फ पीजिए। बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा आपको। और बदन की थकान और बदन में जो दर्द है उसमें तो बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ौरन पता चलेगा और खांसी भी बिल्कुल आराम दे देगी आपको। मैंने 6 से 7 मिनट धीमी आंच पे पकाने के बाद उसको बंद कर दिया था और 2 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दिया था। अब मैंने ये निकाल लिया है। दोनों कप में अपने दोनों बच्चों को देने के लिए जा रही हूँ। और इसका टेस्ट भी बिल्कुल भी नहीं ख़राब होता है क्योंकि इसमें ज़रकुश और तुलसी की खुशबू, अदरक की खुशबू, इलायची की खुशबू इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा कर देती है। बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगता है। तो अगर बच्चे ये सोचते हैं कि काढ़ा ख़राब लगता है तो उनको इस तरह से काढ़ा बना के दीजिए
तो बहुत शौक़ से पी लेंगे और फ़ायदा तो करेगा ही, आपको भी आराम हो जाएगा कि बच्चों ने शौक़ से इस तरह का काढ़ा बनाकर पी लिया। वरना तो बच्चे काढ़े के नाम से ही घबराने लगते हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे मीठा खाना चाहते हैं तो इसमें नमक की जगह आप गुड़ भी डाल सकते हैं। गुड़ डाल दीजिए, देसी खांड जिसको कहते हैं, तो मीठा रहेगा। तो कुछ बच्चे नमकीन की जगह मीठा भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो आराम से पी लेंगे। और गुड़ भी बहुत फ़ायदा करता है खांसी में। तो इस तरह से बना के दीजिए और फ़ायदा उठाइए। और अगर आपको मेरा ये तरीक़ा पसंद आया हो काढ़े का तो लाइक शेयर कीजिए, और अगर अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। घर की चीज़ों से इस तरह से काढ़ा बन जाए और फ़ायदा करे तो उससे बड़ा क्या मज़ा आ सकता है कि हमें बाज़ार से दवा ख़रीदने के बजाय घर में ही सिरप बन के मिल जा रहा है। तो जाइए फटाफट से किचन